અમદાવાદમાં riverfront event center ખાતે ઇન્ટરનેશનલ બુક ફેસ્ટિવલનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે જ્યાં જ્ઞાન, સાહસ, પ્રેરણા અને વૈશ્વિક સંવાદના વિશેષ સત્રનું પણ આયોજન કરવામાં આવી રહ્યું છે ત્યારે ડાયલ 100 નામનું પુસ્તક લખનારા લેખક કુલપ્રિત યાદવના સત્રનું પણ આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું જેમાં રસ ધરાવતા લોકો હાજર રહ્યા હતા આ દરમિયાન કુલપ્રિત યાદવે પ્રદેશ 24 ગુજરાતીની ટીમ સાથે ખાસ વાત કરી जमा डायल हंड्रेड पुस्तक विषय जानव्यू बुक आई है उसका नाम है डायल हंड्रेड सो डायल हंड्रेड में सात ट्रू क्राइम स्टोरीज हैं। सो ये ऐसी कहानियां जिसमें क्रिमिनल्स ने बड़े खतरनाक क्राइम्स किए थे रेप मर्डर बड़ी चोरी आरबीआई के पैसे लूटना वगैरह वगैरह और इन क्रिमिनल्स को ये लग रहा था कि पुलिस हमको पकड़ नहीं पाएगी लेकिन हमारी पुलिस ने इंडियन पुलिस ने जिसके बारे में आमतौर पे पिक्चरों में दिखाया जाता है बुकों में लिखा जाता है कि भई करप्ट है ढीली है लेकिन इसी पुलिस में कई ऐसे पुलिस वाले होते हैं जो टेक्नोलॉजी यूज़ करके अपना दिमाग यूज़ करके रिसोर्सफुलनेस यूज़ करके क्राइम्स को सॉल्व करते हैं तो ये सातों इतनी इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं जब आप पढ़ोगे तो पहला रिएक्शन तो आपका आपका बड़ा होगा आप डर जाओगे कि भई ये ऐसा कैसे हो गया उसके बाद आपको लगेगा यार ये चोर और ये क्रिमिनल्स तो बच के भाग जाएंगे पुलिस के पास कुछ भी नहीं है लेकिन धीरे धीरे करके आपको लेयर बाय लेयर पता चलेगा कि पुलिस किस तरह से इन केसेस को सॉल्व कर दिए तो कहीं ना कहीं ये प्रोस्पेक्टिव क्रिमिनल्स के लिए मैसेज है कि ऐसा मत सोचो कि आप परफेक्ट क्राइम करके बच जाओगे पुलिस बहुत ही धीरे धीरे करके मॉडर्नाइज हो रही है टेक्नोलॉजी बहुत प्रोग्रेस कर रही है तो बचने की कोई संभावना नहीं है सीधे रास्ते पे चलो क्राइम मत करो